एक जंगल में एक हाथी रहता था। वह बहुत मेहनती था। दिन भर वह पेड़ से लकड़ी ढोता, जानवरों की मदद करता और रास्ते साफ करता। रात होते ही सब जानवर सो जाते, लेकिन हाथी एक ही रात में अपना अधूरा काम पूरा करता। चांदनी रात में वह बिना थके काम करता रहता। उसकी मेहनत से जंगल खुशहाल हो गया। सब जानवर समझ गए कि मेहनत करने वाला कभी हारता नहीं। सीख, मेहनत से ही सफलता मिलती है।